खांसी आवत, महीना से खांसी आवत थी, तो दवा काम नहीं करत। अरे यार भाई तुम्हार तो सब चेहरवा बेकार। अरे बहुत जगह के दवाई करावा है लेकिन फायदा नहीं की। अब हम बताई थी ना दवाई तुमका, कई ले बिया। हाँ कह ले भाई। अगर तुम शेरनी के दूध पाई जा, शेरनी के हाँ, अगर शेरनी के दूध तुम पाई जा, जाना ज्यादा नहीं, एक 5 लोटवा। हाँ हाँ 5 लोटवा पा जाबे तो गूलर के फूल में पीस डाया, अब पीस के थोड़ा कुन कह के हाँ सो जाए तो पिया, और जागे के पहले पी लिया। अच्छा हाँ, और जड़ से न पटा जाए तो हमसे मिला। ऐसा है भाई। हाँ जो दवा तुम बताते है हाँ जैसा तो खांसी ना जाई, हाँ, लेकिन हम खुदा जड़ से चले जा पाए। अब इज्जत रखता है कि तुम चले जा। अरे हम जान लो तुम्हारे बस के बात नहीं, बता दी ना करो चाहे ना पता नहीं करो। कहाँ कहाँ के मनाई आ जा। बाबा हाँ खोखिया का हाँ दवा बताइए ठे। दवा हाँ और दवा मानो ठीक है बताए। हाँ ठीक है। अरे बताओ कौन दवा है। जो चुंदेवा रखा है ना, हाँ एक कटाई। क्या करी। अरे जार से चली जाई। जब तक हमार चुनाई रही तब तक हमार मेहरार रही। अच्छा तो ये बताओ यहाँ खोखी चाहिए तो मेहरार चली जाए, चुनाई कटा देख तो खोखी तुम्हारा ना जाए सोचते हाँ। चल चल चलिए घर से बताइए, हम खुदा दवाई कर ले। तो भाई हाँ और सब ठीक है। खांसी आवा थी वही के दवाई के जा रही। अरे हम बताए तुमका एक दवा जाना, एक योगा बताए तुमको करेगा। होगा हाँ टीवी में देखा है हम। टीवी में हाँ मुड़े के बल 5 मिनट खड़े हो जाबे तो समझ ले तुम्हारी खांसी जड़ से चली जाएगी। मुड़े के बगल। हाँ 5 मिनट। 5 मिनट। हाँ खड़े हो जाओ तो जड़ से चली जाएगी खांसी। अच्छा हाँ अच्छा जाओ। अब योगा हमने करब, चलिए घर। अब हम दवाई करब, दवाई में ठीक होगा। ऐसा है भाई, क्या है बड़ा काम धाम मिल नहीं रहा है यार, कैसे खर्चा पानी चले अब। अरे यार मैं तो अमीर बाप का औलाद हूँ। हाँ हाँ मुझे कोई फिक्र है नहीं। एक काम कर, मेरे पास बहुत वैकेंसी है, हाँ तू काम करेगा? बिल्कुल करेंगे। यार ऐसा है, मैंने कल एक खबर सुनी है, ट्रेन जो है ना उसकी लाइट खराब हो गई है हाँ और उसके आगे टार्च लेके भागना है क्योंकि उसकी लाइट खराब है। उसमें 50,000 पेमेंट है। अरे तुम कहते हैं क्योंकि आगे भागे का है, हम बचब की का हो हमका। तो ये नौकरी नहीं करेगा? बिल्कुल नहीं करेंगे, जब हम रहबे न करब तो नौकरी कहाँ से करबे। यार तेरे बारे में सोचना पड़ेगा क्योंकि मैं तेरा दोस्त हूँ यार। हाँ वो तो है। ऐसा है, मेरे कंपनी में लाइट लगी हुई है बिजली, हाँ उस पे उसके तार में धूल जम जाती है। हाँ समझ रहा है ना तू? हाँ समझ रहा हूँ। गीला कपड़ा करके और बिजली के तार को साफ करना है। अरे भाई कहे जीव ले वहाँ से हमार लाइट रहेगी तो हम सोहा हो जाब कि हम तुम्हारे तार साफ करवाई। यार मेरे बात समझ में नहीं आ रही। अच्छा तू नेवी की नौकरी करेगा? जहाज वाला जो पानी में चलता है वहाँ ड्यूटी करेगा, वहाँ 1 लाख पेमेंट दूंगा। हाँ भाई ये ड्यूटी तुम्हारा बढ़िया है, बतावा। पक्का? पक्का। तुमको वहाँ से बैठना है, कुछ नहीं करना है। जब कभी जरूरत पड़ती है, हाँ कभी कभार होता क्या है, जो पानी में चलने वाली जहाज है ना हाँ वो वहीं रुक जाती है, तो तुमको वहीं जाके उसको धक्का मारना है समुद्र में। समुंदर में? हाँ। अरे वो समुद्र में हम धक्का मारो तो हम खुदे डूब जा भाई। यार तू इतना करता है, मैंने तुझे इतनी नौकरी बताई, तू किसी काम का आदमी नहीं है। ऐसा कर, तू जा किसी भिखारी के यहाँ हाँ उसके कपड़े धुल।
तू अब इसी काबिल बचा है, या तो किसी जमींदार के यहाँ जाके उसके यहाँ तू हरवाही कर। चल, तू कुछ नहीं करेगा साले, मैंने तुझको इतनी महंगी महंगी नौकरी बताई, तू अरबपति हो जाता। चल साले, नहीं तो यार। अरे ओ बाबा, तुझको दिखाई नहीं देता क्या यार? मैं आ रहा हूँ उधर से। खांसी आवाज थी भाई, क्या कर रहे? कितनी जोर जोर से खांसी आती है बता मुझको। इतनी लंबी आवाज थी। जानता है, ये खांसी की बहुत अच्छी दवा है। एक घूंट मार ले और तेरी खांसी ठीक हो जाएगी। खांसी चले जाएगी? क्यों नहीं जाएगी? जब दारू में अच्छे जो प्रॉपर्टी चली गई, मेरे बाप की भी एक बहुत बड़ी फैक्ट्री थी, अच्छा, इसी दारू में चली गई। देखी? और सुन, बड़े बड़े जमींदारों की जमींदारी चली गई। अच्छा, तो तेरी खांसी क्या चीज है यार बुड्ढे? अच्छा जल्दी दे। अबे तेरी खांसी तो कुछ भी नहीं, इसको एक घूंट मार तो फिर बता मुझे। ले अरे तू बात करता है यार, खुशबू तो बढ़िया गई थी। अरे पी के देख यार। वेरी गुड, इसको एक घूंट गटक ले। बस कैसा लग रहा है? जो सरसराहर रही, काटा रहा, पटाया लाग। गले में आराम मिला? हाँ मिला। एक घूंट और पे खांसी जड़ से चली जाएगी। पी के देख। अरे डरता क्यों है बुड्ढे? पी। अब तो खांस के दिखा, कर एक भी खांसी आ गई ना तो मैं इसको फेंक दूंगा। खांस के दिखा। नहीं आएगी, गारंटी है यार, एक गारंटी है, दवा गारंटी है। नहीं आएगी खांसी, बिल्कुल नहीं आएगी। देखा? अब नहीं आओ, नहीं आए। अब नहीं आओ। अब ऐसा कर, इसको तो पूरी बोतल ले जा। मेरे बाप के पास बहुत फैक्ट्री है इसकी, तो इसको ले जा और जब खांसी आए ना, इसको पी के खांसी ठीक कर ले। रहोगे? तेरा बाप इतना बड़ा है? मेरा बाप इतना बड़ा था कि पूरे संसार में उसकी फैक्ट्री थी, लेकिन आधी से ज्यादा फैक्ट्री इसके वजह से चली गई। अब कुछ फैक्ट्री बची है, वो भी चले जाएगी। भी तेरी खांसी क्या है? जब भी आए ना, इसको दूसरों को भी देना। जाओ। यार खांसी की दवा तो बहुत बढ़िया मिला है। दवा बढ़िया दिया था। अब इसको मैं सारा जिंदगी नहीं छोड़ूंगा। पता नहीं कब खांसी आए, इसका अपने में गले लगा के रखूं। वाह, बढ़िया दवा। झूम बराबर झूम, झूम झूम झूम। वाह, जिसने दिया है दवा बहुत अच्छी दिया है। ये दवा बढ़िया काम किया। झूम झूम बराबर झूम, झूम बराबर झूम, झूम बराबर झूम। बाबू, ये तुम क्या कर रहे हो? चुप! ए दवा खांसी के ना। दारू पी के आए हो? दारू नहीं है, ये खांसी की दवा है ना। कौन पिलाया तुम्हें? मैं दारू नहीं पीता, ये खांसी की दवा है। तुम बच्चे हो, तुम नहीं समझ पाओगे। झूम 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 झूम, झूम बराबर झूम, झूम बराबर झूम। बताओ, हमारे बाबू कभी दारू भी नहीं पीते, कौन सिखा दिया इन्हें? नमस्ते दोस्तों, सुनील कॉमेडी कमालपुर के इस चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, यह वीडियो हम आपके मनोरंजन के लिए बनाते हैं। दोस्तों, अगर इसमें कोई कमी है दोस्तों, तो इसको कमेंट के माध्यम से आप ज़रूर बताएं दोस्तों, क्योंकि हम यह एक काल्पनिक चीज़ बनाते हैं दोस्तों, इसका वास्तविकता से कुछ लेना देना नहीं है। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आ रही, अच्छी लग रही दोस्तों, तो प्लीज़ इसे लाइक एंड सब्सक्राइब करें।